जंगल में होली। सुंदरवन जंगल एक बहुत ही हरा भरा और खुशहाल जंगल था। आज वहाँ के मुखिया पिंटू बाज ने सभी पक्षियों की सभा बुलाई हुई है। देखिए पक्षियों, आज मैंने आप सभी को ये सूचना देने के लिए बुलाया है कि हर वर्ष की तरह इस बार भी हम जंगल में होली मनाने का विचार कर रहे हैं। अब इससे संबंधित आप सभी के जो भी विचार हो आप कह सकते हैं। हाय नी रब्बा, ये होली तो मेरा मनपसंद त्योहार है। जैसी मैं हूँ ना, सुंदर और रंगों से सजी हुई, बिल्कुल वैसा ही रंग बिरंगा त्योहार है ये। और मैं तो जमकर मस्ती करने वाली हूँ, और नहीं तो क्या। अरे वाह, मेरी नन्ही बच्ची काफी दिनों से पूछ रहे हैं कि होली क्या होती है। अब तो बहुत मजा आएगा। मुखिया जी, मैं तो कहता हूँ कि पार्टी जोरदार होनी चाहिए, जहाँ पर गीत संगीत और नाचने का भी प्रबंध हो। भाई, रंगों से रंगने के बाद नाचने गाने का आनंद ही कुछ और होता है। क्यों पक्षियों? वो तो ठीक है पक्षियों, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि बड़े वाले मैदान में ही रंगों और साज सजावट का प्रबंध किया जाए। मेरा और एक सुझाव है मुखिया जी। हाँ हाँ, कहो ना कालू, क्या सुझाव है? आजकल ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाने के लिए दुकानदार मिलावटी रंग बेचने लगे हैं। होली के हुड़दंग में बच्चे बूढ़े जवान सभी एक दूसरे को रंग लगाते हैं। अगर ऐसे में कोई मिलावटी रंग त्वचा पर लगेगा तो बड़े ही उसके खतरनाक परिणाम हो सकते हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम सभी प्राकृतिक रंगों से ही होली खेलें। कालू कौवे की बात सुनकर सोनू तोता जोर जोर से हंसने लगता है। अरे सोनू, यहाँ सब होली की तैयारियों के बारे में खास बात कर रहे हैं और एक तुम हो कि हंस रहे हो। अरे कालू भाई, आप तो रंगों की बात ही मत करो। आपका रंग तो इतना काला है कि उस पर तो वैसे भी कोई रंग नहीं चढ़ने वाला। आपको क्या ही फर्क पड़ेगा, आप पर कोई लाल रंग लगाए या काला। सोनू की बात सुनकर वहाँ उपस्थित अन्य पक्षी भी हंसने लगते हैं। बीच सभा के अचानक हुए इस अपमान से कालू कौवा चिढ़ जाता है और सभा में से उठकर चला जाता है। ये तो बहुत गलत बात है सोनू। कालू एक बहुत ही सुलझा हुआ और गंभीर पक्षी है। इस तरह से उसका मजाक बनाकर तूने अच्छा नहीं किया, और आप लोग भी इसकी बात सुनकर यूं उसका मजाक उड़ाने लगे। ये तो बहुत गलत बात हुई है सोनू, तुमने आज पूरे रंग में भंग कर दिया है। इसके बाद मुखिया जी सभा को निरस्त कर देते हैं और सभी पक्षी अपने अपने घोंसले की ओर लौट जाते हैं। कालू कौवा वहीं पेड़ के पीछे छिपकर सारी बातें सुन रहा होता है। मेरा मजाक बनाकर तुम सबने अच्छा नहीं किया। रंग में भंग डालना अब किसे कहते हैं, अब मैं तुम सबको बताऊंगा। इसके बाद अगले दिन कालू कौवा शहर जाकर बाजार से मिलावटी रंग खरीद कर लाता है और अपने पास छिपा कर रख लेता है। फिर कालू अपनी दोस्त बंसी कौवी से मिलने जाता है। मेरे काले रंग का मजाक उड़ाया था ना, अब देखना, ये सब कभी अपनी शक्लें पहचान नहीं पाएंगे। मैं ऐसा पक्का और खतरनाक रंग लेकर आया हूँ कि चमड़ी तो निकल सकती है लेकिन रंग नहीं। सुनो बंसी, तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो, इसलिए मैं तुम्हें खबरदार करने आया हूँ कि कल होली के आयोजन में तुम शामिल मत होना, नहीं तो तुम भी इस रंग की शिकार बन जाओगी। देखो कालू, कल होली के लिए छोटे छोटे बच्चे भी आएंगे। तुम समझ रहे हो ना उन पर इसका क्या असर होगा? उनकी त्वचा झुलस भी सकती है। अब चाहे जो भी हो, मैं इसका बदला लेकर ही रहूंगा। अरे कालू, ये सब क्या कर रहा है? कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा। अपनी बात कहकर कालू तो लौट जाता है, लेकिन बंसी रात भर परेशान रहती है। अगले दिन होली का त्योहार था। सभी पक्षियों का उत्साह चरम पर था। एक तरफ भांग घोटी जा रही थी, वहीं दूसरी ओर अलग अलग रंगों से गुलाल सजे हुए थे। कालू अपना जहरीला रंग गुलाल में मिलाकर उसका प्रभाव देखने के लिए दूर पेड़ के पीछे छिपा हुआ था। धीरे धीरे पक्षियों का जमघट लगने लगता है। तभी बंसी कौवी जोर जोर से चिल्लाने लगती है। अरे कोई बचाओ, मेरा चेहरा जल रहा है, कोई कुछ करो, कोई है, कोई बचाओ। बंसी को दर्द से छटपटाता देख सारे पक्षी वहाँ एकत्रित हो जाते हैं। अरे अरे अरे, बंसी के चेहरे पर तो रंग लगा हुआ है।
लगता है इस रंग में कोई मिलावट है। बंसी को यूं दर्द से कहराता हुआ देख कालू दौड़ता हुआ वहाँ आ जाता है। अरे अरे ये बंसी, क्या किया तुमने? मैंने तो तुम्हें पहले ही मना किया था कि कल होली में शामिल मत होना, लेकिन तुम बात नहीं मानी। अब मैं क्या करूं? मुझे माफ कर दो मेरी प्यारी बंसी। ये मुझसे कैसा पाप हो गया? बदले की आग में मैं इतना अंधा हो गया कि कुछ भी सोचने समझने की शक्ति खो बैठा। कालू को रोता देख अचानक बंसी उठ खड़ी होती है और अपने चेहरे पर लगा रंग साफ करते हुए मुस्कुराने लगती है। बस करो कालू, मुझे कुछ नहीं हुआ है। मैं बस तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास कराना चाहती थी। मैं जानती हूँ तुम गलत पक्षी नहीं हो, बस मैं तुम्हें इस पाप से बचाना चाहती थी। तुम खुद सोचो, अगर सच में ये रंग कोई पक्षी लगा लेता तो क्या तुम खुद को माफ कर पाते? मुझे माफ कर दो पक्षियों, मुझसे भूल हो गई। मैं भी सभी पक्षियों की ओर से तुमसे हुए गलत व्यवहार के लिए माफी मांगता हूँ। चलो अब गले शिकवे भुलाकर सब होली मनाएं, क्योंकि बुरा न मानो होली है। और सारे गले शिकवे भुलाकर गले मिलने के ही तो कहते हैं हैप्पी होली। मुखिया जी की बात सुनकर सभी पक्षी हंसी खुशी होली मनाने लगते हैं।